हाउ टू फिक्स वीवो नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का तिकिराज यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, यदि आपके जो वीवो का फ़ोन है उसमें नोटिफिकेशन साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर जो है कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा, जिसके मदद से आप यहाँ पर साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आपको कौन सा चीज़ें जो है वो ध्यान पे रखना है, कौन सा सॉल्यूशन आपको करना है, वो सब आपको इस वीडियो पे जानने को मिलेगा। यदि आपको प्रॉब्लम सॉल्व करना है तो वीडियो को शुरू से लेकर आप अंत तक देख सकते हैं। और यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो यहाँ पर दोस्तों देर न करते हुए शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो हमें करना क्या होगा, हमें जाना है सेटिंग पर। यदि साउंड आपका काम करना बंद कर दिया है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे यहाँ पर जाइए सिस्टम मैनेजमेंट पर। उसके बाद दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके और नीचे आना है, बैकअप एंड रीसेट पर जाना है और रीसेट ऑल सेटिंग का जो ऑप्शन है उसमें क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर देना है। ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ रीसेट का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें क्लिक करना है और इससे जो है दोस्तों आपका कंप्लीट सेटिंग रीसेट हो जाएगा, जो कि आपको कंपनी डिफ़ॉल्ट सेटिंग दिया हुआ है। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आपको नेटवर्क आपका जो सेटिंग है उसको रीसेट कर लेना है। उसके बाद जाइएगा अपना स्टेटस बार एंड नोटिफिकेशन सेटिंग पर। तो यहाँ आपको मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। मान लीजिए आपको माई एयरटेल से आपको नोटिफिकेशंस नहीं आ रहा है, यहाँ से आप नोटिफिकेशन सेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम एग्जांपल लेते हैं अपना फेसबुक का। ठीक है, फेसबुक, तो फेसबुक से आपको नोटिफिकेशंस नहीं आ रहा है तो आपका अलाउ नोटिफिकेशन यहाँ पर इनेबल होना चाहिए। ठीक है, आपका ऐप आइकॉन टैग अलाउ होना चाहिए, शो ऑन लॉक स्क्रीन अलाउ कर दीजिए। तो ये सब दोस्तों आपको अलाउ करना होगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। ठीक है, और योर अकाउंट पे जाते हैं तो यहाँ पे दोस्तों क्या क्या सेटिंग है आप एक बार देख लीजिएगा। ऑल नोटिफिकेशन ये अलाउ होना चाहिए। इम्पोर्टेंस वह है दोस्तों प्रायोरिटी डिस्प्ले। ठीक है, प्रायोरिटी डिस्प्ले, तो इसको जो है दोस्तों आपको यहाँ पर इनेबल करना है और प्रायोरिटी डिस्प्ले पर ही सेलेक्ट करना है। ठीक है, मान लीजिए इंस्टाग्राम है आपका, यहाँ पर नोटिफिकेशन प्रॉब्लम कर रहा है तो इंस्टाग्राम पर दोस्तों जाके आपको प्रायोरिटी डिस्प्ले इन सब पे सेट करना है। ठीक है, आपका सेटिंग्स वगैरह में। तो जो भी एप्लीकेशन पे प्रॉब्लम आ रहा हो आप उस एप्लीकेशन पे जाइए, इस तरह का सेटिंग्स आपको मिल जाएगा, जाके सेटिंग्स को कर लीजिए। ठीक है, तो इससे आपका जो नोटिफिकेशंस का प्रॉब्लम है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। अभी दोस्तों हम बात कर रहे हैं यहाँ पर साउंड के बारे में। ठीक है, तो इससे तो दोस्तों आपका नोटिफिकेशन जो है वो चालू हो जाएगा। अभी साउंड के लिए दोस्तों आपको जाना है साउंड एंड वाइब्रेशन पर। आपका जो यहाँ पर दोस्तों रिंगिंग मोड है उसको इनेबल करना होगा। और दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन टोन सेटिंग। तो इस नोटिफिकेशन का जो टोन सेटिंग है उसको स्लाइड करके आपको इंक्रीज करना है। ठीक है, इंक्रीज करके आपको हाई सेट कर देना है और अपना जो फ़ोन है उसको डीएनडी मोड पे मत कीजिएगा। यदि आपने डू नॉट डिस्टर्ब मोड यहाँ पर ऑन किया हुआ है उसको ऑफ कर दीजिएगा। ठीक है, डीएनडी सर्विस यहाँ पर यूज़ मत कीजिए, नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको सेटिंग कर लेना है। और मेन बात, आपका नोटिफिकेशन रिंगटोन, नोटिफिकेशन साउंड रिंगटोन आपको अलग से मिलेगा। उसके लिए आपको नोटिफिकेशन रिंगटोन पर जाना है। यहाँ पर दोस्तों जाके कोई ऐसा साउंड सेलेक्ट करना है जो कि लाउड से साउंड करता हो। ठीक है, तो आपको दोस्तों उसको जाके क्या करना है, आपको सेलेक्ट कर लेना है और आपको उसे सेट करना होगा। ठीक है, न्यू रिंगटोन को सेलेक्ट कीजिए। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं वीवो के फ़ोन पे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।